Bluetooth mode paired. देखिए दोस्तों, ये एम्पलीफायर 200 वाट प्लस 100 प्लस 100 3 चैनल का एम्पलीफायर है, जो कि हमने इसमें 35035 10 एम्पियर का ट्रांसफार्मर खुद से बेंडिंग करके डाला है, जो कि प्योर कॉपर में है। और चलिए हम इसको ऑन करते हैं। यहाँ पर NCS दिया हमने, NCS का प्रेशर देखें। तो दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। और हमने अपने चैनल पे बहुत सारे वीडियो बना के रखे हैं, जो कि 500 वाटेज, 200 वाट, 100 वाट और बहुत सारे एम्पलीफायर असेंबल। तो आप वहाँ से जाके वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, आप हमें सपोर्ट कीजिए, फिर आप लोग जैसा कहेंगे, जितने भी कहेंगे, बहुत सारे बोर्ड हम रखे हैं और हर एक तरह का बोर्ड हम इस्तेमाल करते हैं। दोस्त, हम बोर्ड नहीं बनाते हैं, हम सिर्फ असेंबल करते हैं। बोर्ड हम उन भाइयों का लेते हैं जिनका बहुत ज़बरदस्त और धांसू आप लोग बोल सकते हो, उस तरह का बोर्ड हम इस्तेमाल करते हैं भाइयों का, जो कि काफ़ी कॉस्टली होता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमने एक JBL पे टेस्ट किया है। और यहाँ पर एक स्वीटन का 8 इंच 120 वाट का है, जो कि 120 मैग्नेट में है। और आज के लिए दोस्तों इतना ही। अगर इस तरह की कोई भी कैबिनेट या फिर एम्पलीफायर बनवानी हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर होता है, वहाँ से आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे पास बहुत सारे होते हैं। दोस्तों देखिए, हम देहात में दुकान चलाते हैं, बट हमारे यहाँ का फीडबैक काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर देखते हैं, सारे कस्टमर के लिए ही बना के रखता हूँ और नए भी होते हैं। हमारे यहाँ से जो बने हैं वो बहुत पुराने वाले जो हैं वो डिसमेटल होके फिर से रिन्यूएड होते हैं। और वहाँ पर देखें, जो कि आपका फेवरेट है, जो कि इसका साउंड टेस्ट आपने देख रखा होगा। 500 प्लस 500 का 4 स्पीकर है वहाँ पे। और हमारे यहाँ दोस्तों लगन का काम जब होता है तो हम फर्नीचर भी कुछ बनाते हैं, जो कि अपने यहाँ सारा फैक्ट्री है फर्नीचर बनाने का। एल्युमिनियम का भी हम लोग वर्क होता है यहाँ पर, और SS का भी होता है, ऑल वर्क होता है। दोस्तों, आप लोग जिस कैटेगरी का बोलोगे वीडियो, हम उस कैटेगरी का दिखाएंगे। हमारे यहाँ देखें, ये अपने से खुद से बनाया हुआ है, ये सारे टेबल सॉ और ये टेबल गेज, ये सारे बहुत सारे मशीनरी टूल हम बनाते हैं, जो कि आप जिस चीज़ पर भी बोले भाई को आपको वीडियो देखनी हो, हम उस चीज़ पे बनाएंगे वीडियो। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू, टाटा, बाय बाय।